हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय न्यू मिनी व्लॉग। आज मिनी व्लॉग की शुरुआत हुई सुबह 8 बजे से। आज बहुत तेज बारिश हो रही थी। मूसलाधार बारिश ने पूरे शहर को भिगो दिया था, लेकिन हमें पता था कि कल इंडिपेंडेंस डे है और बच्चों को स्कूल रिहर्सल के लिए बुलाया गया था। वहाँ पहुंचकर बच्चों की रिहर्सल करवाई। उन्होंने अपने बेस्ट रिहर्सल के बाद मैं घर वापस आई और रास्ते में मैंने टिक्की और छोले खाए जो बहुत ही स्वादिष्ट थे। घर आने के बाद मुझे ट्यूशन पढ़ाने जाना था, इसीलिए मैंने जल्दी से तैयारी की और बच्चों को पढ़ाने चली गई। आज का दिन भी बहुत ही व्यस्त था, लेकिन मुझे अच्छा लगा कि मैं अपने काम और जिम्मेदारी को पूरा कर पाई।